दोस्तों को राम राम। अभी कई बता दीजिए हाथ में जो छे ये ग्रेनारोन प्लस है माइक्रो वायरलेस। मतलब कि अभी फ़िलहाल में जो देख लीजिए, मतलब कि रिकॉर्डिंग एयर से फ़िलहाल में कर रही हूँ, मैं इंद्र से रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। मतलब मैं ट्राई करीन देख रही हूँ। हमारे अभी फील्डिंग जम रहे पुष्पा 2 मतलब बनावनु है आदिवासी में कॉमेडी बनाने वाला है। तो हमारे जो कैमरा भी है गोप्रो छोटो सा कैमरा हो कि नहीं राइडिंग वगैरह करे छो। तो अभी तो हम ये ट्राई करीन देख रही है। अगर एम साउंड वही रहे तो ऐसा काम कनेक्टर वगैरह करीन देख सो कभी चल गया। और इंद्री आवाज़ तो हमको बता दीजिए कि कैसी का है। अगर आवाज़ अच्छे है कमेंट बराबर बता दीजिए तो हम परचेस कर लो है कि नहीं। अभी तो फिलहाल मांगने वाला चाहिए। तो ये वीडियो बता रही उनके मतलब बताना को तो ये बताना खास कर हम ये वीडियो बना रहा। तो एरम हमको बता दीजिए यार कमेंट में कि ये कसला है। ठीक ना भी हम छे फिलहाल में खेत में पानी वाला नहीं रहा और वालता वालता हमारा मूड बन गया कि क्यों नहीं इंद्र पर एक बना दीजिए वीडियो। तो छोटा सा वीडियो बना रहा ठीक।